लो बाई जी पहला तो डेट नोट कर लो। अज 2 सितंबर 2025 है। जाखल खड़े हाँ आप घग्गर नदी के पुल ते। तुसीं देख सकते हो पुराना पुल, पानी बिल्कुल नाल लग चुका है। तो एक अज मौसम खराब है, थोड़ी बारिश पै रही है। तो पानी की गल करिए बाई, पिछों भी पानी कह रहे बध के आ रहा है। पर बाई जिन्हों के भी खेत घर घग्गर नदी के नेड़े ने, वो आपदा प्रबंध करके रखन। कुदरत का कुछ पता नहीं, जे कोई ऐसी वैसी गल हुंदी है तुहानूं असीं नाल दी नाल अपडेट दे दांगे। ते बाई दूजी गल, वीडियो उही देखो उही शेयर करो जिते डेट मैंशन होवे। लोग अजकल पुरानियां वीडियो चक चक के पाई जांदे ने, उन्हां नूं देखण दा कोई फायदा नहीं, एवें डरन दा कोई फायदा नहीं। अज दी ताज़ा अपडेट तुसीं देख सकदे हो। 2 सितंबर 2025 जाखल घग्गर नदी के पुल ते खड़े हाँ। पानी की अज दी ये खबर है। तो बाई वीडियो नूं वध तों वध शेयर कर दो ताकि लोग प्रबंध कर सकन।